हेलो गाइस, जय महाराज। स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज मैं रिव्यू करने वाला हूँ रेस्कोप डीएक्स सिरप का। रेस्कोप डीएक्स एक कप सिरप है। ये सूखी खांसी, एलर्जी वाली खांसी, गले में खराश और खांसी का ठसके और हल्का हल्का सर्दी में भी इसका आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। इसके में ड्रग की बात करें तो डेक्स्ट्रोमेथर्पेन हाइड्रोब्रोमाइड मिलेगा 10 mg और CPM क्लोरोफिनामाइड मेलेट आपको मिलेगा 2 mg। डेक्स्ट्रोमेथर्पेन खांसी का ड्रग है और CPM एंटी एलर्जिक सर्दी खांसी दोनों का ड्रग है। डोज की बात करें तो एडल्ट डोज 10 ml दिन में 2 से 3 बार देना है आपको और बच्चों को 5 ml दिन में 2 से 3 बार देना है। और इसको लेने के बाद आपको पानी नहीं पीना है, कम से कम 10-15 मिनट। धन्यवाद।